ढलती हुई शाम और मैं दोस्तों जहानिया रेलवे स्टेशन से कुछ ही दूर रेलवे स्टेशन के साउथ कैबन और इसी रेलवे स्टेशन के छोटे से जंक्शन पॉइंट पर मौजूद हूँ। दोस्तों आज मैं यहाँ पर रेल फैनिंग करने आया था, लेकिन मेरी नज़र वो सामने खड़ी ट्रैक मेंटेनेंस मशीन पर पड़ी, जिसको देखा तो मैंने कहा कि आज मैं इसी की वीडियो बनाऊं। आगे बात करने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल पंजाब रेलोग्राफी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी से सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें, ताकि मेरा हर आने वाला नया रेल व्लॉग आप तक पहुंच सके। दोस्तों इस मशीन का सीरियल नंबर ML951 है। जैसा कि दोस्तों अगर रेल के पहिए को रवा रखने के लिए रेलवे मुलाजमीन और रेल ट्रैक की ज़रूरत है, इसी तरह इस मशीन की भी ज़रूरत है। दोस्तों इसके बगैर भी रेल अधूरी है और रेल का पहिया जाम है। दोस्तों ये मशीन ख़राब, टूटे हुए और ख़स्ता हाल स्लीपर्स को निकाल कर उनकी जगह पर नए स्लीपर रखने के काम आती है। ये बहुत जानदार मशीन है दोस्तों। ये भी एक शाहकार है जो कि रेल की पटरी को छेड़छाड़ किए बगैर ही अपना काम कर देती है। दोस्तों आज जहानिया पर इसका मैं काम तो कैप्चर नहीं कर सका, लेकिन अगर फिर कभी मौका मिला तो इसका काम भी ज़रूर कैप्चर करूँगा। दोस्तों जहानिया रेलवे स्टेशन पर प्लेटफॉर्म के करीब जो वो लाइन जा रही है दोस्तों, आज इसने इस पर काम किया है और मेन लाइन के भी कुछ स्लीपर चेंज किए हैं। दोस्तों जहानिया रेलवे स्टेशन कॉर्ड लाइन का मशहूर रेलवे स्टेशन है। कॉर्ड लाइन दोस्तों खानेवाल से लोधरा या इसी तरह लोधरा से खानेवाल गुज़रने वाली लाइन, जो कि बरास्ता जहानिया और दुनिया पर होती गुज़रती है, इसको कॉर्ड लाइन कहते हैं। दोस्तों जहानिया कॉर्ड लाइन का बड़ा मशहूर रेलवे स्टेशन है, जिस पर मैं आज रेल फैनिंग करने के लिए आया था, लेकिन रेल फैनिंग तो ना कर सका। लेकिन इसके बरक्स मेरे इल्म में थोड़ा सा इजाफा हो गया और मैं इस मशीन को कैप्चर कर सका। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर दोबारा कभी हाजिर होऊंगा किसी और नए अच्छे से रेल व्लॉग के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।